क्या कभी नोटिस किया है कि किसी को उबासी लेते हुए देखकर, यानी कि जमाई लेते देखकर आपको भी उबासी आ जाती है? लेकिन ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे एक बहुत तगड़ा साइंटिफिक रीजन है। साइंस कहती है कि ये होता है हमारे मिरर न्यूरॉन्स की वजह से। हमारे दिमाग की एक ऐसी सेल्स जो दूसरे के एक्शंस को देखकर ऑटोमेटिकली कॉपी कर लेते हैं। मतलब सामने वाला अगर उबासी ले रहा है तो आपका दिमाग भी वही सिग्नल भेज देता है। रिसर्चर्स मानते हैं कि ये सिर्फ हैबिट नहीं है, ये हमारे कनेक्शन से जुड़ा होता है। अगर आप किसी के साथ ज्यादा क्लोज हो तो उसकी उबासी को देखकर आपको भी उबासी जरूर आएगी। तो अगली बार जब भी आप दोस्त के साथ बैठे हो और दोनों एक साथ उबासी ले रहे हो तो समझ जाना है कि आपके बीच एक अच्छा कनेक्शन है। इस रील को शेयर कर दीजिए अपने उस दोस्त के साथ जो हर समय उबासी लेता रहता है।